गाइस, अगर आप करेला नहीं खाते हैं तो दिल थाम कर बैठ जाइए, अब करेला भी खाएंगे और करेला आपको पसंदीदा सब्जी में से एक हो जाएगा। तो चलिए बनाते हैं। यहाँ पे हमने ले लिया हाफ केजी करेला, उसको काट लिया अच्छे से, नमक मिक्स किया और उसको 10 मिनट के ढक के छोड़ देते हैं। यहाँ पे इसके बाद पानी निकाल लिया है। पानी निकालने के बाद हम इसको साफ पानी से धो लिए। यहाँ पे हमने उसमें लिया है बेसन, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीर लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, अमचूर पाउडर और थोड़ा सा जीरा पाउडर। इसके बाद उसको मैश किया, थोड़ा सा तेल ले लिए, तेल लगाकर मैश किया, फिर लिए तेल, हरी मिर्च, प्याज। इसके बाद हम डाल दिए उसमें करेला। करेला को 2 से 4 मिनट के लिए ढक देना है, मीडियम आंच पे पकाना है। इसके बाद लास्ट में हम इसको थोड़ा ज़्यादा टाइट आंच पे पकाएंगे। इसके बाद मेरा करेला पक के रेडी हो गया। यहाँ पे देखिए करेला किस टाइप से दिख रहा है। पसंद आएगा तो लाइक करें, कमेंट करें।